That's why I can see that 2022 is a blessing. Well, it gives me an immense pleasure to be here. Well, let's begin the day which is filled with knowledge and wisdom. Ladies and gentlemen, now I would request our esteemed dignitaries to kindly join us on stage. Well, it's an honor and privilege to invite Honorable Minister of State, Ministry of Food Processing Industries and Jal Shakti Government of India, Shri Prahlad Singh Patel. Ek bar zordar taaliyon se swagat ho jaye. Sir, main aapse nivedan karungi, please stage par aaye. On behalf of FICCI and each and everyone present over here, I welcome Sir over here. सर, मैं आपसे निवेदन करूंगी, कृपया स्टेज पर आए. ओके, वेल, कम ऑन एवरीबॉडी, कैन वी हैव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर श्री प्रहलाद सिंह पटेल. आई वुड लाइक टू इनवाइट मिस्टर सिराज हुसैन, फॉर्मर यूनियन सेक्रेटरी, Ministry of Food Processing Industries, Government of India. Come on everyone, with a huge round of applause. Well, now I invite, okay, come on, can we have a huge round of applause for all our esteemed dignitaries over here? Well, now I would request Miss Jyoti Vij to take the proceeding for inaugural. Thank you and a very warm welcome to all of you to the 14th edition of the Food World India. Do saal ke baad. No, can't. Yeah, okay. So, very warm welcome to all of you to the 14th edition of the Food World. दो साल के बाद हम आज फिजिकली यहाँ मिल रहे हैं. सो दिस इज़ अ ग्रेट ओकेजन. माननीय मंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने हमें समय दिया. आपने सुबह भी हमसे बातचीत करी और आपके खुले विचार और आपकी जो रिसेप्टिविटी है सारे इश्यूज को लेकर, वो बहुत ही इंडस्ट्री के लिए प्रोत्साहित करने वाला है. फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री सर मेजरली कंट्रीब्यूट करता है इकोनॉमी को, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली फार्मर एंड फार्म की जो प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन और इवन इनकम और क्वालिटी में जो एनहांसमेंट है, उसमें फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का बहुत बड़ा रोल है. मिनिस्ट्री ऑफ आपका मंत्रालय काफ़ी कार्य करता है इंडस्ट्री को बढ़ावा देने में. बहुत सारी स्कीम्स हैं आपकी, इंक्लूडिंग द करंट PLI स्कीम जिसके बारे में हमने बातचीत की, उसके अलावा भी जो छोटे और मध्य साइज की जो इंडस्ट्रीज हैं उनको सपोर्ट करने के लिए काफ़ी स्कीम है. कोर्स सारी स्कीम्स में इफेक्टिवनेस बढ़ सकती है, जिसकी चर्चा हम सुबह भी करी, हम आज भी करेंगे, और जो भी यहाँ से निकलेगा पॉलिसी इश्यूज वो हम आपको प्रस्तुत करेंगे. इसी विचारों से ये जो हमारा प्लेटफॉर्म है, सारी प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर को इकट्ठे लाके जो हम बातचीत करके यहाँ से जो मुद्दे निकलेंगे उन्हीं को सरकार को और प्राइवेट सेक्टर को प्रस्तुत किया जाएगा इंडस्ट्री को और बढ़ावा देने के लिए. इन्हीं शब्दों के साथ सर, हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं, और मैं मिस्टर हेमंत मलिक जो हमारे चेयर हैं फूड प्रोसेसिंग कमेटी के, उनको रिक्वेस्ट करूंगी आपको ग्रीन सर्टिफिकेट प्रदान करें. या जस्ट गिव इट टू सर. ये हमारा ग्रीन वेलकम है आपके लिए, आपके नाम पे सुंदरबन के वन में ट्रीज रहेंगे. With these words, I'll request Hemant, our chair of the Food Processing Committee, for his welcome remarks. Thank you. Thank you, Jyoti. A very good morning, ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome our minister here,
Shri Prahlad Singh Patel. I must say that last 45 minutes we got the opportunity to speak with him, and I think the food processing industry is in very safe hands. I think the way he's listened to the suggestions, the challenges, and I think an open access and the vision that he has shared, the way the Prime Minister is looking at food processing, the way he's driving it, I think it's absolutely phenomenal and incredible. So thank you, sir, very much for your time. It was really, really nice. I would like to welcome Mr. Hussain, who's been a great proponent of the food industry and the ex-secretary of food processing as well. Shri Nandan from Unilever as my co-chair. And of course, Jyoti, and thank you to Fiki for putting this together. I'm going to make just a few points here today. First of all, it indeed, there is Advantage India, very clearly. We are emerging as the new superpower. We are the fifth largest economy in the world. And India's GDP in the first quarter at 13.5% growth is the fastest amongst all the developing nations. Many economies right now are grappling with recession fears, while India continues to progress, whether it is in our business growth or in our stock market. And we are very clearly, India is projected to be the second largest economy in the world by 2050, which will be supported by the growing population, by the developing economies, by the ability to spend. And I think the emergence of Bharat in the global stage is here to happen. So there is great Advantage India. Second is Advantage for food processing. And if I were to look at four key areas in terms of that, we have the structural advantages. We are the number one or two in milk, cereals, pulses, rice, wheat, meal, so many crops. We have a very large diaspora, living outside, and therefore a great opportunity for us to drive exports. There is significant headroom for increasing the level of processing. I think that's where we all come in. The numbers keep on varying, and we will be listening to the presentation from Rachit from BCG to actually put the data behind it. But I think only about 15% is now processed food, and I think that's a huge opportunity. There are few trends that I want to talk about, and if I were to name the four key trends, I believe that will shape food choices. The first of all is health. Needless to say, COVID has changed the entire perspective on food, and therefore consumers are getting more and more focused in terms of what they eat, and therefore the responsibility on us to keep on crafting products that will meet consumers' expectation. The second big thing is in terms of need for convenience, right? And therefore convenience, whether it is in form of food format, ready to cook, whether it is in the form of delivery format, whether it is e-commerce or in terms of quick commerce, or whether it is in the form of price points, 5 rupees, 10 rupees to bigger packs. The next area, I believe, is the consumer consciousness on certain aspects. And therefore, you can start seeing the need for, people read the label, and therefore the onus again in terms of what kind of expressions you are giving. Looking forward for organic food, the growth of organic food, and we were discussing the same with the minister. The opportunity in terms of the whole aspect of plastic that is also coming in, as well as environment. And finally, the fourth big consumer trend, the way I look at it, is in terms of change of technology that is bringing in. And technology in aspects, whether it is in terms of digital technology in manufacturing, digital technology in selling, digital technology in distribution. Having said that, the challenges that I see going forward for our industry, and I think the biggest challenge is climate change. And we have seen that, in the month of April, we thought that we will have 110 million tons of wheat, and before, by the time it got a month or two later, we discovered that it's going to be less than 100 million. The same aspect is happening to rice, so it's become much closer home. We are experiencing it, and therefore, how are we going to look at this issue to manage supply chains for food? And it is not only domestic, it is also getting impacted at a global level. So I believe climate change for food and food agri as well as food processing is a key area. Dynamic geopolitical changes, whether it is COVID or whether it is the war, significant impact on inflation, and that is a big aspect that all of us have to continue to contend with.
And finally, I think there is also a growing misinformation that is also coming in processed food, right? And therefore, it is like every processed food is seen to be bad. Every processed food is seen to be bad for health or from a sugar or fat perspective. But there is the truth is somewhere in between. We have a responsibility, but we cannot be, you know, and I think that's the onus on the industry to actually project the good side of what the industry does. The few, you know, if I were to call it some revolution, right, that we are sitting on, and I think the first is, of course, the millet revolution. I believe with the international year for millet coming from 23, there is a lot of government activity that is taking place. The PLI scheme that has been introduced is fantastic. And I think many companies are wanting to participate in the same. And I'm sure, a quinoa revolution was created in Peru, I think the millet revolution will certainly become a global, act. Apart from that, of course, there is an opportunity in fruit revolution, in terms of yellow revolution as far as palm oil is concerned, or as far as opportunities in seafood is concerned. There are four areas that, sir, I will make a request in terms of where we can ask for government support. I think we did make a request that the fiscal support for PLI, which was given with your good offices, if that amount can be increased, that will be really great. We will come to you because there are some food safety laws which have to be contextualized on the Indian context, which at times come in the way of doing business. That will be an area. The next area, I think, is the building of brand India. And, you know, when we're looking at exports market, again, for that also, government has given support in terms of building the brand India. But I think government's activity by itself can also be a good help in terms of building the brand India. And just to conclude, I will say that from my perspective, some four key mantras that I would leave behind for the industry. Focus on innovation. Innovation, whether it is on taste or health or convenience or inflation. The digital adoption in terms of traceability, in terms of demand fulfillment. Embed sustainability in everything you do. And the fourth important point is in terms of nutrition. And actually, I was waiting for Tarun to come in before I talked about nutrition. This is the, the nutrition month. Government of India, under the Poshan Bharat Abhiyan, driven by the Prime Minister, we have been, and therefore, this is the month, and I'm very happy that FICCI is doing this in the month of September. You know, at ITC, we are also driving awareness as far as nutrition is concerned within the organization. And I think FICCI has actually set up a center for nutrition excellence, and I'm very happy to announce that Tarun from the CEO of Zydus Wellness would be leading this charge so that we can actually showcase how nutrition can become a big solution for consumers at all ages. So with that, have a very good event. It is really nice that after 3 years we are having a first face-to-face event, and thank you once again and look forward to a great event. Thank you. Thank you, Hemant, for highlighting a lot of trends, opportunities and challenges which we face, and having the Honorable Minister with us this morning does give us the opportunity to highlight some of the aspects. Aapne subha bhi hamari kafi baaton ko suna aur jawab diya, so hopefully in baaton se aapko kuch ideas milenge. मैं मिस्टर सिराज हुसैन जो हमारे फिक्की के एडवाइज़र हैं और फॉर्मर सेक्रेटरी हैं मॉफ़ी के, उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ एड्रेस के लिए. एंड आपको पता है कि वो बहुत रिसर्च जो है एग्रीकल्चर स्पेस में, फूड प्रोसेसिंग में, मिस्टर हुसैन काफ़ी पब्लिश भी करते हैं, टीवी पे भी आते हैं, बहुत ही नॉलेजेबल और जानकार हैं और काफ़ी जाने माने हैं. सो इट्स आर प्राउड प्रिविलेज टू हैव यू एज आर एडवाइज़र. ओवर टू यू. माननीय मंत्री जी, हेमंत मलिक साहब, सुंदरम साहब और हमारी फिक्की की कलीग ज्योति, मुझे बड़ी खुशी है कि आज फिक्की ने ये इतना बड़ा फंक्शन ऑर्गेनाइज किया है 2 साल से भी ज़्यादा अरसे के बाद. और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि फिक्की की फूड प्रोसेसिंग कमेटी ने हेमंत मलिक साहब की सदारत में, उनके नेतृत्व में
फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की बहुत ज़्यादा मदद की, और उस समय जब जगह जगह रेस्ट्रिक्शंस लग रही थी, मूवमेंट की रेस्ट्रिक्शंस थी, वेयर हाउस में वर्कर्स नहीं आ पा रहे थे, ट्रांसपोर्ट की रेस्ट्रिक्शंस थी, तो आप लोगों ने दिन रात मेहनत करके फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को और फूड इंडस्ट्री को इन जनरल चलाए रखा, और उसकी वजह से हम कह सकते हैं कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ आई लॉकडाउन के पीरियड में, जबकि सारे सेक्टर्स नीचे चले गए थे, तो उसका काफ़ी क्रेडिट फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को जाएगा, क्योंकि अगर राइस मिल नहीं चलती तो पैडी की मिलिंग नहीं हो सकती थी, अगर फ्लोर मिल नहीं चलती तो गेहूं की मिलिंग नहीं हो सकती थी, आटा नहीं मिल सकता था, वगैरह वगैरह। इसके लिए जाहिर है कि हेमंत मलिक साहब और उनकी टीम मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं। मैं ये रियलाइज़ करता हूँ कि इस रूम में सर जो लोग मौजूद हैं वो सेकेंडरी और टर्शरी फूड प्रोसेसिंग से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन प्राइमरी फूड प्रोसेसिंग भी किसानों के लिए बहुत मददगार होती है, और प्राइमरी फूड प्रोसेसिंग में अपने सारे अचीवमेंट्स के बावजूद हम अब भी काफ़ी पीछे हैं। सिर्फ एक दो एग्जाम्पल्स हैं प्राइमरी फूड प्रोसेसिंग की जो कामयाब हैं, मैंने इसके बारे में लिखा भी है, लेकिन मैं माननीय मंत्री जी के सामने भी बोलना भी चाहूँगा। सर, हम जब बच्चे थे तो फ्रोज़न मटर नहीं होती थी, मटर सिर्फ सर्दियों में होती थी और वो ताज़ी खरीदी जाती थी, लेकिन अब साल भर मटर अवेलेबल होती है और रीज़नेबल रेट पे होती है। इसका क्रेडिट भी फूड प्रोसेसिंग को ही है, हालांकि वो इस कमरे में रिप्रेजेंटेड नहीं है, क्योंकि वो स्मॉल स्केल पे जो प्लांट हैं IQF के, वो लोगों ने लगाए हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग ने उनको ग्रांट दी है कोल्ड चेन प्रोजेक्ट में, और वो काफ़ी कामयाब हैं। जब तक हम प्राइमरी लेवल की फूड प्रोसेसिंग को बढ़ावा नहीं देंगे, उसको एनकरेज नहीं करेंगे और उसके लिए मार्केट नहीं क्रिएट करेंगे, तब तक मुझे लगता है कि किसानों से डायरेक्ट लिंकेज फूड प्रोसेसिंग का नहीं हो पाएगा। सर, आप देखिए कि और कंट्रीज़ में जब हम यूरोप में जाते हैं या अमेरिका या और डेवलप्ड कंट्रीज़ में जाते हैं तो IQF के बाकी प्रोडक्ट भी मिलते हैं, फ्रोज़न प्रोडक्ट, लेकिन इंडिया में भी उनका मार्केट डेवलप्ड नहीं है। जैसा कि अभी माननीय मंत्री जी कह रहे थे कि हमें ब्रांड पे, मार्केट डेवलपमेंट पे काम करना है, क्योंकि ये काम कंपनीज नहीं कर सकती हैं, ये काम मिनिस्ट्री कर सकती है। जैसा कि हम देखते हैं कि दूध में इतने सालों की कामयाबी के बावजूद आज भी अमूल दूध का एक एडवर्टाइजमेंट देता है कि दूध न्यूट्रिशियस प्रोडक्ट है, इसको कंज्यूम करिए, इसका कंजम्पशन बढ़ाइए। इसी तरीके से प्राइमरी प्रोड्यूस के बारे में भी हमें एक किसी तरीके का अभियान चलाने की ज़रूरत है, जिससे कि किसानों की फसल कटने के बाद ख़ासतौर से जो पेरिशेबल प्रोडक्ट्स हैं उसका ऐसा प्राइमरी प्रोसेसिंग हो जाए कि उसकी लाइफ बढ़ जाए, उसकी वैल्यू ना कम हो और वो कंज्यूमर तक अच्छी हालत में चल सकें। सर, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री ने बहुत अच्छी प्रोग्रेस की है, 2014-15 से लेके 19-20 तक अगर हम देखें तो 11% का ग्रोथ रेट आया है। अभी बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप की बहुत अच्छी रिपोर्ट रिलीज़ होगी यहाँ अगले सेशन में, उसमें शायद ज़्यादा तफसील से इस पर बात होगी। गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छी एक्सपोर्ट पॉलिसी भी फूड प्रोसेसिंग और ऑर्गेनिक फूड, प्रोसेस्ड फूड के बारे में जारी की, और उस पॉलिसी को बनाने में हम लोग भी कंसल्ट हुए, बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव था। लेकिन जैसा कि मैं सुबह माननीय मंत्री जी के सामने अर्ज़ कर रहा था कि उस पॉलिसी पे हमें अमल करने की ज़रूरत है, क्योंकि सर एक्सपोर्ट मार्केट में बहुत मुश्किल से इंडियन कंपनीज अपनी जगह बनाती हैं, वो जगह अगर किसी गवर्नमेंट पॉलिसी की वजह से कॉम्प्रोमाइज़ होती है तो उसको वापस दोबारा हासिल करना मुश्किल होता है, क्योंकि दूसरे कंट्रीज़ उस कमी को पूरा करते हैं। अगर हम अपना आटा नहीं एक्सपोर्ट कर पाएंगे तो किसी और कंट्री का आटा लोग खाएंगे। तो इसलिए सर, आप मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स से बात करें, मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स को कन्विंस करें कि वो प्रोसेस्ड फूड पर, ऑर्गेनिक फूड पर कोई भी रेस्ट्रिक्शन ना लगाएं। अब देखिए कि प्रोसेस्ड फूड के जब हम डेटा की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि $10.5 billion का एक्सपोर्ट इंडिया करता है। जाहिर है कि इस एक्सपोर्ट में सेकेंडरी और टर्शरी प्रोसेसिंग शामिल नहीं है या उसका बहुत कम कंट्रीब्यूशन है। अगर हम देखें $10.5 billion में तो चावल बहुत ज़्यादा उसका कंट्रीब्यूशन है, शुगर का कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो मैरीन प्रोडक्ट्स हैं उसका कंट्रीब्यूशन है, लेकिन जो बाकी प्रोसेस्ड आइटम है जो इस
कॉन्फ्रेंस में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसका कंट्रीब्यूशन उतना ज़्यादा नहीं है। उसको बढ़ाने के लिए, उसके ग्लोबल मार्केट्स बनाने के लिए पीएलआई स्कीम काफ़ी मददगार साबित होगी, लेकिन उसमें गवर्नमेंट की सपोर्ट की भी ज़रूरत होगी। एक सर दो लास्ट पॉइंट और निवेदन करना चाहूँगा। एक तो सर जिसके बारे में ब्रीफली बताया गया कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को इंडिया की न्यूट्रिशनल स्टेटस को हल करने में भी नए नए कुछ प्रोडक्ट डेवलप करने की ज़रूरत है। आप देखें सर कि 2005 और 2015 के बीच में इंडिया में एनीमिया कम हो गया था, लेकिन 2015 और 2021 के बीच में इंडिया में औरतों में, बच्चों में एनीमिया की परसेंटेज बढ़ी है। तो ऐसे क्या नए प्रोसेस्ड फूड के प्रोडक्ट हो सकते हैं जिससे कि न्यूट्रिशन को हम बढ़ावा दे सकें? शायद इसके बारे में अगले किसी सेशन में बातचीत होगी। जाइडस के एमडी यहाँ हैं, तो ये एक चैलेंज है फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के लिए। राइस का फोर्टिफिकेशन गवर्नमेंट कर रही है, उसके बारे में कई ओपिनियंस हैं। मुझे नहीं पता कि जो इन्फॉर्म्ड एकेडमिक रिसर्च ओपिनियन है वो फोर्टिफिकेशन के बारे में क्या है। उसके बारे में कुछ सर मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग उसकी रिसर्च करवाए कि जो फोर्टिफाइड राइस हम सप्लाई कर रहे हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में उसका क्या इम्पैक्ट है। और सर आखिरी बात एक ये करनी है कि देश के सामने सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त एम्प्लॉयमेंट का है। तो हमारे रजिस्टर्ड यूनिट तो बहुत कम है, जो फूड प्रोसेसिंग के रजिस्टर्ड यूनिट हैं उनकी तादाद तो बहुत ही कम है, 50,000 के आसपास है, लेकिन जो अनरजिस्टर्ड यूनिट हैं वो दसियों लाख में हैं। तो उस हमारे यहाँ स्कीम चल रही है मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग की, लेकिन उनकी टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन, उनकी कुछ बेहतरी, उनकी वर्किंग कैपिटल वगैरह, मुझे नहीं पता कि वो जो पिछले 2-3 साल में ये स्लो डाउन हुआ, कोविड का इम्पैक्ट हुआ, तो जैसा कि बाकी स्मॉल मीडियम इंडस्ट्री पे असर हुआ है, तो वो जो प्रोसेस्ड फूड बनाते हैं छोटे लेवल पे, गांव के लेवल पे, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, उन पे क्या असर हुआ? क्योंकि हम देखते हैं कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर मुख्तलिफ कारणों से पिछले कुछ सालों में काफ़ी सफ़र किया है, तो उसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। क्योंकि सर बाकी किसी भी सेक्टर के मुकाबले में फूड प्रोसेसिंग में, स्पेशली अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। तो इसी के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, और मुझे पूरी उम्मीद है कि माननीय मंत्री जी के नेतृत्व में फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री, एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री, फूड मिनिस्ट्री, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, कॉमर्स, वो सब आपस में डिस्कशन करके नीतियां बनाएंगे जिससे कि जो सडननेस गवर्नमेंट की पॉलिसी में, सडन बैन, सडन एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शन, वो सडनली ना आए बल्कि ग्रेडेड रिस्पांस आए। चावल के केस में अच्छा किया सर, ग्रेडेड रिस्पांस आया, 20% हमने एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई, अच्छा डिसीजन था बनिस्बत वीट के जहां सडनली सब कुछ बैन हो गया। लेकिन इसमें भी जैसी कि सुबह बात हो रही थी, ऑर्गेनिक को हमें एक्सक्लूड करना चाहिए और वीट फ्लावर को, वीट प्रोडक्ट्स वगैरह को हमें एक्सक्लूड करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच सर, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दैट यू मेड, पर्टिकुलरली ऑन द कैंपेन ऑफ द इमेज ऑफ द फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। सर ये हमने सुबह भी बात की थी कि ये इंडस्ट्री काफ़ी कंट्रीब्यूट करती है, फार्मर्स को कंट्रीब्यूट करती है, ये वैल्यू चेन में ऐड करती है। सो इस इंडस्ट्री की जो पॉजिटिव इमेज है उस पर कैसे काम किया जाए, एंड इंडस्ट्री को जो आपने बोला कि न्यूट्रिशन पे और काम किया जाए, हिम्मत ने बताया कि हमने एक न्यूट्रिशन एक्सेलेंस सेंटर पर काम चल रहा है विद जाइडस। सो उसमें जो विचार आएंगे उसकी बात करेंगे, और एक्सपोर्ट पॉलिसी के बारे में जो आपने बात करी, वो जो हम नॉलेज पेपर अभी हम आपसे अनवील कराएंगे, उसमें हमने काफ़ी डिटेल में बातचीत करी है। सो मे आई रिक्वेस्ट इफ द नॉलेज पेपर कुड बी प्रेजेंटेड टू द ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर अनवीलिंग दैट, एंड रिक्वेस्ट रचित फ्रॉम BCG टू जॉइन अस ऑन डायस प्लीज। So we worked this paper along with the Boston Consulting Group, and it will be made available to all the delegates.
सर, इस नॉलेज पेपर में काफ़ी केस स्टडीज प्रेजेंट करी गई हैं, जिसमें कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से कैसे फार्मर्स की प्रोडक्शन, प्रोडक्टिविटी और इनकम्स में भी इन्हांसमेंट हुआ है. सो हमने मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के साथ, फिक्की ने अभी एक MOU साइन किया है पिछले ही हफ्ते, कि पब्लिक का जो इन्वेस्टमेंट, आपकी जो गवर्नमेंट जो इन्वेस्टमेंट करती है और जो प्राइवेट सेक्टर बहुत सारे इनिशिएटिव्स करती है, उनको स्केल अप कैसे कर सकते हैं, ताकि दोनों इकट्ठे मिलके फार्मर्स के लिए और फार्म के लिए प्रोडक्टिविटी के लिए काम करें. सो उसके जो केस स्टडीज यहाँ पे हैं वो आपको हाईलाइट करे हैं यहाँ पे, ताकि ऐसे और कार्य हो सकें. इन्हीं शब्दों के साथ हमारे चीफ गेस्ट जो हैं आज के, जो हमारे मंत्री जी हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी उनके इनॉग्रल एड्रेस के लिए. हमारी जो आधे घंटा और पौना घंटा आपसे बात हुई सर, वो बहुत ही इनकरेजिंग थी. आपने हमारी सारी बातें सुनी, समझी और हर एक बात पर आपने किसी ना किसी तरीके से एक्शन लेने के लिए प्रॉमिस किया. तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ सर कि आप अब यहाँ पे आएं और अपना इनॉग्रल एड्रेस दें. एंड आई रिक्वेस्ट एवरीबॉडी टू प्लीज वेलकम हिम विद अ राउंड ऑफ अप्लॉज. आज हिंदी दिवस है, इसलिए सबसे पहले तो मैं आप सबको हिंदी दिवस की शुभकामनाएं देता हूं. आज के इस फिक्की के कार्यक्रम में उपस्थित श्री हेमंत मलिक जी, श्री सिराज हुसैन साहब, ज्योति विद जी, नंदन सुंदरम जी और भी अभी हम लोग जो सब बैठे थे, उसमें बहुत सारे CEOs और MDs यहाँ पर हैं, वो बड़ी मात्रा में नौजवान हमारे यहाँ पर दिख रहे हैं. मैं आप सबका इस एक अच्छे संवाद में और अच्छी चर्चा में, खाद्य प्रसंस्करण मंत्री होने के नाते, आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूं और आपका धन्यवाद भी करता हूं. ये कार्यक्रम वास्तव में उद्घाटन जैसा नहीं है. देश के प्रधानमंत्री जी ने जब ये बात कही थी तो उन्होंने कहा था कि अगर हम 5 ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ आगे जाना चाहते हैं तो फूड प्रोसेसिंग का क्षेत्र, उसमें रीढ़ की हड्डी होगी और उसमें जो निचले स्तर पर, जिसकी बात राज साहब भी कर रहे थे कि शुरुआती दौर में जो उत्पादन करने वाला है या छोटा यूनिट है जो बनाने का काम करता है, वो सबसे मजबूत कड़ी साबित होगी. लेकिन हमको चैलेंजेस भी देखने होंगे, चुनौतियां देखनी होंगी. और मैं भी पुस्तक पढ़ रहा था और अचानक वो पढ़ना खुला तो मैंने कहा कि यही 5 चीज़ें हम देखते हैं और वही आपने आइडेंटिफाई की है. मैगजीन तो अभी मैंने हाथ में देखी है. चीज़ें अलग से नहीं आएंगी, चीज़ें हमारे बीच से ही आएंगी. चुनौतियां अगर हमको पता है तो समाधान निकलेगा, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए. वो प्रधानमंत्री बार बार इस बात को मंत्री परिषद की बैठकों में जोड़ देते हैं कि कंप्लायंस जितने कम हो सकते हैं उतने कम करिए. जरूरतमंद और गरीब आदमी को इस बात का एहसास हो कि सरकार है, लेकिन सामान्य व्यक्ति से लेकर उद्योगपति तक के दिमाग में होना चाहिए कि सरकार उसके सिर पर नहीं है तो ये देश तेजी के साथ आगे बढ़ेगा. और मुझे लगता है कि ये यही बातें हैं और जो आपके और हमारे संवाद से सामने आएंगी और हम उसका रास्ता निकाल पाएंगे. और इसलिए दूसरी बात जब मैं कहता हूं कि लक्ष्य बड़ा हो और रास्ता छोटा हो तो फिर आपकी गति क्या होगी. लेकिन लक्ष्य बड़ा हो और रास्ता लंबा हो
तो फिर गति तेज करनी पड़ेगी। और लक्ष्य छोटा हो, रास्ता भी कम हो, तो चलेगा आराम से काम। मुझे लगता है ये फर्क है सरकारों के बीच का। कभी हम बिलियन और ट्रिलियन की इकोनॉमी की बात नहीं करते थे, आज पैसे की कमी नहीं है, ये बात मैं कह सकता हूं। लेकिन आप पैसा किसको दोगे, ये सबसे अहम सवाल है कि आप पैसा दोगे किसको। दूसरी जो चुनौती है वो मार्केटिंग और ब्रांडिंग की है, सिर्फ प्रोडक्ट की नहीं, हमारी स्कीम्स की जानकारी भी लोगों को नहीं है। और उसका मैं आपको उदाहरण देता हूं, जो बात कही गई कि निचले स्तर पर लोगों को कैसे मदद मिलेगी, इस बात को प्रधानमंत्री ने पहले से भांप लिया था। और पिछले बजट में उन्होंने कहा कि हमारे पास में जो आंकड़ा है, ऑर्गेनाइज या अनऑर्गेनाइज, रजिस्टर या अनरजिस्टर्ड जो भी यूनिट्स हैं, अगर आप उसको लघु उद्यमी शब्द उपयोग हुआ है उसमें, लघु उद्यमी व्यक्ति भी हो सकता है, समूह भी हो सकता है, सोसाइटी भी हो सकती है, और अब FPO के फॉर्म में भी लोगों ने काम करना शुरू किया, वो लगभग 24 लाख है। तो उन्होंने कहा कम से कम 2 लाख यूनिट को 5 साल के भीतर 10,000 करोड़ देकर उनको अपग्रेड करने का काम कर सकते हैं क्या। लेकिन आपको एक ऐसी सूचना मैं आपको दे रहा हूं जो सरकार का मंत्री बोलता नहीं है। 45,000 का लक्ष्य था, 26,000 आवेदन बम उसके लाए, 13,000 रिजेक्ट हो गए, और कुल 4,500 इस साल का लक्ष्य पा पाए हम 45,000 के अगेंस्ट। हम पैसा देने बैठे, तो ऐसा नहीं है कि सब चीजें स्मूथ चलती है, नहीं ऐसा नहीं है। जो चर्चा आप कर रहे हैं उस चर्चा से सरकार सहमत है, और इसलिए इन चीजों को हम कैसे आगे बढ़ाए, मार्केटिंग ब्रांडिंग के लिए हम कैसे आगे बढ़े। इंफ्रास्ट्रक्चर की जब बात होती है तो इंफ्रास्ट्रक्चर में जिस प्रकार से लगातार तेजी के साथ काम हुआ है इन वर्षों में, उसको आपने भी महसूस किया होगा। लेकिन फूड प्रोसेसिंग मंत्रालय सरकार कुछ नहीं करती, हम तो व्यक्ति को पैसा देते हैं, इंडस्ट्री को पैसा देते हैं, लेकिन जो चैलेंजेस होते हैं उनको मिल बैठ कर बात करके हम चीजों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। और इसलिए मुझे लगता है कि स्कीम्स को देखना और स्कीम्स में आने वाली जो भी चुनौतियां हैं, जो भी कठिनाइयां हैं, उनको समय पर एड्रेस करना, क्योंकि हमें एक्सपोर्ट बढ़ाना पड़ेगा, ये बात सच है। जब हम इतने जगह पर, जो बात राज साहब कर रहे थे, मैं भी मानता हूं, मैं विशुद्ध रूप से किसान हूं, और पूरे इतने लंबे राजनीतिक जीवन में ग्रामीण विकास और एग्रीकल्चर के अलावा बाकी चीजें हमने देखी नहीं। और मैं मानता हूं कि उत्पादन जिस तेजी के साथ बढ़ा, उस उत्पादन को अगर आपने उसकी उम्र में इजाफा नहीं किया, तो फिर कहीं कोई लाभ नहीं हो सकता। और इसका आंकड़ा है कि फलों और सब्जियों में आपके जो लॉसेज हैं, उत्पादन आपका है लेकिन वो 4.58 से 15.8 तक है। दालों और अनाजों में भी स्थिति वही है, अपर साइड में जाकर जरीब वो 8.41 हो जाता है, लेकिन आप 15% चीजों को का नुकसान होता है। ये आंकड़े हैं, वो इंडस्ट्री के आंकड़े हैं, वो सरकार के आंकड़े हैं। और इसलिए अगर उस किसी भी प्रोडक्ट की उम्र बढ़ेगी तो स्वाभाविक तरीके से उसका लाभ मिलेगा। अब एक और चैलेंज, अभी मैं बीच में जहां पर भी जाता हूं तो खाद्य प्रसंस्करण की प्रयोगशालाओं को मैं जरूर देखता हूं। तो मैं एक जगह पर एक मेगा फूड पार्क में गया, तो सब अभी भी लहसुन का विवाद चल रहा है कि लहसुन खरीदा नहीं जा रहा, प्याज का तो संकट है ही, लेकिन विकिरण की तकनीक से प्याज 12 महीने तक उगेगी नहीं। अगर उसको फिक्स टेम्परेचर में 25-26 डिग्री पर रखा जाए तो 10 महीने तक वो सड़ेगी भी नहीं, या वो खराब होगी तो 5 से 7% का उसका रेशियो है। प्याज जैसे आइटम के लिए ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अभी मैं एक लैब में गया था तो उन्होंने कहा कि नहीं, हमने शो पर भी कर लिया, 4 महीने की उसकी लाइफ हो सकती है एक बार प्रोसेस करने के बाद, अगर कमर्शियली ये यूज करने की बात आएगी। लेकिन एक बड़ा चैलेंज इसमें है, वो शायद इंडस्ट्री के ध्यान में भी आया होगा, कि जब कभी ये प्रोसेसिंग विकिरण की होती है पूरी, आम आदमी के दिमाग में है कि ये कहीं नुकसानदेह तो नहीं होगा। तो मैंने उनको श्रीराम लैब, जो सबसे पुरानी लैब है, मैंने उनसे कहा कि आप हमको एक रिपोर्ट दीजिए, सरकार एडवाइजरी जारी करेगी। भरोसा तो आपको खड़ा करना पड़ेगा, और इसमें इंडस्ट्री और सरकार अलग अलग नहीं है,
हमें मिलकर ही इन चीजों में आगे बढ़ना पड़ेगा, तब जाकर बात बनेगी। एक उदाहरण मैं देना चाहता हूं, जो बात सरा साहब ने कही है शायद उनके ध्यान में नहीं आया होगा। उस समय टॉप स्कीम चलती थी, उसके अलावा आप किसी दूसरे उसको पैसा नहीं दे सकते थे। लेकिन जब कोरोना के बीच में संकट पैदा हुआ और जब किसान रेल की बात आई, तो हमने उसको टॉप को 22 में बदल दिया। और हमने कहा था कि यदि कोई भी सब्जी या फल इसमें ऐड करने की जरूरत पड़ेगी तो हम करेंगे। उसमें एक समुद्री उत्पाद झींगा भी था, लेकिन 21 फल और सब्जियां ही थी। हमने टॉप से उसको टोटल करके 22 की संख्या बढ़ाई, वो किसान रेल के माध्यम से वो लॉसेस को कम करने की कोशिश की। कुछ नियम बनता है, कोई सर्कुलर निकलता है, तो वो कोई ब्रह्म वाक्य नहीं है। परिस्थितियों के साथ में तब्दीली करना हम दोनों का की जिम्मेदारी है और हमें करना पड़ेगा। मैं तो आपसे इस अवसर पर यही कहूँगा, एक उदाहरण है, कहानी है, और सही कहानी तो सही है, लेकिन चीज़ें मैसेज हमको मिलता है कि हम वास्तव में किस दिशा में आगे काम करना चाहते हैं। अकबर के राज में तानसेन संगीतकार थे, ये पूरा इतिहास इसका साक्षी है। तो बड़ी तारीफ करी उन्होंने तानसेन की कि आप बहुत अच्छा गाते हो। तो तानसेन ने कहा कि यहाँ अपनाए आप मेरी बात कर रहे हैं, मेरे गुरु तो मुझसे बहुत अच्छा गाते हैं। तो उन्होंने कहा कि राज दरबार में उनको भी बुलाया है, उनका भी मैं गायन सुनूंगा। तो तानसेन ने कहा कि वो ऐसे बुलाने पर आते नहीं। तो बोले चलो, बुलाने पर नहीं आते तो मैं चलने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने कहा कि वो अपनी मर्जी से गाते हैं, वो आपकी इच्छा से नहीं गाएंगे, जब उनकी मर्जी आएगी तब वो गाते हैं। तो बोले आपको इंतजार करना पड़ेगा, जब उनका मन होगा तो फिर आपको सुनने के लिए मिलेगा। कहते अकबर गए और उनके गुरु जो थे वो हरिदास जी संत थे। तो वो अपने जब पूजा कर रहे थे तभी उन्होंने कोई भजन गाया। सम्राट अकबर ने कहा लौटने के बाद कि मैं ये मानता था कि गुरु और शिष्य में 10 अगर तुम्हें आप 10 गुना हैं तो वो 20 गुने होंगे, 25 गुने होंगे, लेकिन ये अंतर तो बड़ा विचित्र है। आप 10 नंबर पर हैं तो वो तो 100 से ऊपर है, ये तो फासला बड़ा बड़ा फासला है। तब जो बात तानसेन ने कही है वो हम सब के लिए शायद ठीक है। तानसेन ने कहा कि जहाँ पनाए मैं आपको खुश करने के लिए गाता हूँ, आपके लिए गाता हूँ। मैं आपके दरबार में हूँ तो मेरा पेट पलता है, मैं इसके लिए गाता हूँ। लेकिन जो मेरे गुरु हैं वो सिर्फ भगवान के लिए गाते हैं, देश के लिए गाते हैं। इसलिए ये फासला 10 से 100 के बीच का फासला है। हम सब व्यापार करें, जीवन में कर्तव्य मानकर करें, कोई रोजगार के लिए करेगा, लेकिन अगर हम देश के लिए करेंगे तो आप मानकर चलिए कि उसकी कीमत 100 ही होगी, 10 नहीं हो सकती, ये बात आप मानकर चलिए। और ये चीजें सरकार की तरफ से ये बदलाव आपको दिखते भी है। आप क्यों अलग मानते हैं कि इंडस्ट्री अलग है? अगर हम अपने PLI स्कीम में कहते हैं कि भारतीय खान पान दुनिया में माना जाता है, उसकी पसंद है, लेकिन कोई भारतीय कंपनी दुनिया में अभी तक कंपनी के नाते बिस्किट को छोड़ दे तो हमारा कोई भी भारतीय उद्योगपति या भारतीय कंपनी अभी दुनिया में वो मुकाम हासिल नहीं कर सके जो उसको उसके पास होना चाहिए था। और सरकार ने कहा कि हम मदद करेंगे। अब ये अलग बात है कि लोगों को लगता है कि नहीं, विदेशी कंपनी भारत में है और उसका व्यापार बढ़ा है, वो भी एक्सपोर्ट करती हैं। हमारे एक मित्र ने कहा, मैं उनकी सलाह को नज़रअंदाज नहीं कर रहा हूं, लेकिन सच ये है कि भारत जिस रास्ते पर चल रहा है उसमें भारतीय खान पान की जो पहुंच है वो तो पहले से है, पसंद पहले से है लोगों के मन में, लेकिन हमारी भारतीय कंपनियां, भारतीय उद्योगपति उसको लेकर दुनिया में जाएं, ये भारत सरकार की का लक्ष्य है, उसका संकल्प है। और इसलिए दोनों बातों में हम मानते हैं कि पूरी तरह से जो फूड प्रोसेसिंग का क्षेत्र है वो महिला डोमिनेटिंग है, महिलाओं की भागीदारी उसमें है, इसे सरकार मानती है। लेकिन ये भी सच है कि वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, इसलिए उसको ऑर्गेनाइज बनाने में अभी समय लगेगा। जिस तेजी के साथ अगर हमें काम करना है, तो मैंने आपको पहले ही कहा कि लक्ष्य बड़ा है और इसलिए हमको गति तेज करनी पड़ेगी। और गति तेज तब हो सकती है जब आप कंप्लायंस को कम करें, संवाद को बढ़ाएं, समय पर चीज़ों को ठीक करें। और उसका उदाहरण अभी GST के समय सरकार ने दिया है
कि जीएसटी लागू करने के बाद में मैं समझता हूँ हर दिन जितने परिवर्तन हुए हैं वो इंडस्ट्री के कहने पर हुए हैं, व्यापारियों के कहने पर हुए, तो आखिरकार इसको अलग नहीं देखा जा सकता, हमें मिलकर आगे चलना होगा। और यहाँ पर बैठे हुए लोगों के प्रति मैं सम्मान इसलिए व्यक्त कर रहा हूँ कि आपने अपनी तपस्या से, आपने अपने कार्यों से, आपने अपने संकल्प से ये मुकाम हासिल किया है, इसलिए स्वाभाविक तरीके से आपकी कीमत होगी। और इसलिए इस उदाहरण के साथ मैं अपनी बात को ख़त्म करूँगा, लंबा नहीं करूँगा। हम सब जानते हैं कि फोर्ड जो कार के बड़े निर्माता थे उनकी भी ये घटना सही घटना है। और उन्होंने एक बार एक पुस्तक थी जिसमें ग्लोबल लीडर के लिए कोई पुस्तक थी, तो वो उसको खरीदने के लिए वो गए, तो उसके पुस्तकालय के जब उन्होंने कहा कि ये पुस्तक मुझे चाहिए, तो जो बेचने वाले थे उन्होंने कहा कि आप भाग्यशाली हैं, संयोग बस जिनने पुस्तक लिखी है वो भी यहाँ बैठे हुए हैं, तो मैं उनके साइन कराकर आपको दे सकता हूँ। कहते पश्चिमी जगत में ये बड़ी बात होती थी कि जिसने पुस्तक लिखी है उसका इनिशियल उसमें हो और वो पुस्तक हमारे पास हो तो बड़ी कीमत है। लेकिन जैसे ही जब वो गए और जब जाकर देखा कि पुस्तक के लेखक बिल्कुल एकदम ऐसी हालत में थे कि उनने वोट को प्रभावित ही नहीं किया, बल्कि वो तो इतने बिफर गए कि मेरा पैसे वापस करो, मुझे पुस्तक भी नहीं चाहिए। जो आदमी पुस्तक लिख रहा है उसकी हालत ऐसी है, तो उन्होंने कहा कि जिसके साथ पुरुषार्थ होता है, जिसकी अपने रास्ते पर चलने की सफलता होती है, वो चीज़ें लोगों को संदेश देती हैं। मुझे लगता है कि यहाँ पर बैठा हुआ हर व्यक्ति अपने संकल्प पुरुषार्थ के कारण यहाँ पर बैठा है, उसकी अपनी सफलता है। इसलिए आपकी किसी भी राय को नज़रअंदाज जो करेगा वो देश का नुकसान करेगा, यह था मैं मानता हूँ। और इसलिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जब कभी संवाद होता है, बार बार बंदी करी थी कि मैंने मौका दिया, मेरा स्वभाव रहा है, कोरोना के समय में टूरिज्म और कल्चर मिनिस्टर था, उस समय भी फिक्की के लोग, सीआईआई के लोग मिलते थे, आपको एड्रेस करना पड़ेगा, इतना बड़ा नुकसान उठाया उस इंडस्ट्री ने, तो उसके अगर साथ आप नहीं चलेंगे तो देश कमजोर होगा। और इसलिए भारत सरकार की मंशा बड़ी साफ है, अभी मिलिट्स का ईयर अगले वर्ष घोषित हुआ है, प्रधानमंत्री जी ने पिछली मन की बात में उसका उल्लेख भी किया है, मिलेट से जुड़े हुए वो तमाम लोगों से चर्चा हुई है, मैं आपसे निवेदन करूंगा। और जिस पैरामीटर्स की बात की जा रही है, मिलेट्स का उपयोग भारत वर्ष करता रहा है, हमको तो गेहूं हमारे ऊपर थोपा गया, हमारे खान पान में कभी भी किसी भी पैमाने की ज़रूरत नहीं थी, हमारे खान पान का तरीका स्वस्थ शरीर के लिए ही बेहतर था। अब ठीक है हम बहुत लंबे उल्टे चल गए हैं तो हमें रिवर्स करने में देरी लगेगी, जिस दुनिया ने हमको ये खान पान सिखाया वही दुनिया भारतीय खान पान और जीवन पद्धति की तरफ वापस हो रही है, अब उसको लगता है कि नहीं हमें उसी रास्ते पर जाना चाहिए, लेकिन ये बहस का मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है कि हम अपने बूते पर अपने पुरुषार्थ से इस दुनिया की मांग को पूरा करने में समर्थ बन पाएंगे कि नहीं, हैं तो नहीं, ये तो मैं मानता हूँ। अगर दुनिया में जितना भी मिलेट्स पैदा होता है उसका 40% भारत पैदा करता है, ऐसा आंकड़ा रहा है, लेकिन इस आंकड़े को अभी हम जिम्मेदारी से स्वीकार नहीं कर सकते, क्योंकि हमको ये तय करना पड़ेगा कि हरित क्रांति के बाद देश में जिस प्रकार से क्रॉप पैटर्न बदला उसके बाद में ये आंकड़ा क्या है, और है भी तो उसमें रागी और ज्वार का जो हिस्सेदारी है वो घटी है, बाजरे की बढ़ गई है, लेकिन दुनिया की मांग क्या है, दुनिया हमसे रागी चाहती है, ज्वार चाहती है, मक्का चाहता है या फिर बाजरा चाहता है, ये तो हमें देखना पड़ेगा, सरकार को भी देखना पड़ेगा और इंडस्ट्री को भी देखना पड़ेगा। हम डोमेस्टिक मार्केट में खान पान के डिमांड को पूरा करने की स्थिति में है, अभी उसी स्थिति में भी नहीं है, और उसके लिए मार्केटिंग और ब्रांडिंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे लगता है कि ये चैलेंजेस भी हमारे सामने हैं, आपके जो सत्र होंगे जो मैं देख रहा था इन पर भी ये बात होनी चाहिए, और मंत्रालय पूरी ईमानदारी के साथ इन रिपोर्ट्स के साथ में आगे बढ़ने के लिए तैयार है, वो हमें किसी संस्था से मिले या किसी इंडस्ट्री से मिले हम उसको नज़रअंदाज नहीं करेंगे। जो ज़मीन पर काम करता है उसको पता होता है कि वास्तव में चुनौतियाँ क्या हैं, और वास्तव में इनिशियल फर्स्ट स्टेज पर जो प्रोसेसिंग की बात है उस पर सरकार गंभीर है, और जो हमारे इक्विशन सेंटर की कल्पना हमारे इसमें है वो इक्वेशन सेंटर लगाने के पीछे कारण ही ये था, हर कोई इंडस्ट्री नहीं लगा सकता,
लेकिन अगर इक्वेशन सेंटर होंगे, किसी के पास टमाटर ज़्यादा हो गया है तो उसका पेस्ट बनवाएगा, उसको पैसा देगा और चला जाएगा। स्कीम्स थी लेकिन हमने उनका कितना उपयोग किया, हमने क्लस्टर्स को चयनित किया क्या, मेगा फूड पार्क्स बने हैं लेकिन उनकी साइट सिलेक्शन ठीक थी क्या, ये सारी चुनौतियाँ अभी भी हमारे सामने हैं। जब आप एक कोई व्यक्ति इंडस्ट्री लगाता है तो सबसे पहले वो देखता है कि मेरी साइट कैसी है, लेकिन जो स्कीम के साथ में साइट सिलेक्शन होते हैं वो आज हमारे मेगा फूड पार्क की विफलता का मूल कारण है कि पैसा होने के बावजूद भी यूनिट्स नहीं आ सके। यूनिट स्कीम का पैसा अलग, मेगा फूड पार्क का अलग, लेकिन उसके बाद भी सक्सेस रेट उस पर नहीं और हमको स्कीम बंद करनी पड़ी। तो ये जो अनुभव आते हैं, ये अनुभव बताते हैं कि हमको इंडस्ट्री में जो लोग अपने खुद के पुरुषार्थ के साथ आगे बढ़े हैं उनके अनुभव और उनकी चुनौतियों को ध्यान में रखकर अगर हम आगे चलेंगे तो हमारी गति भी तेज होगी और हम कितना ही बड़े से बड़ा लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। मैं आप सबको हृदय से शुभकामनाएं देता हूँ, वो खासकर इस आयोजन के लिए भी आपको धन्यवाद देता हूँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, भारत माता की जय। आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद सर। बहुत ही क्लियर विजन से आपने हमारे को जो सरकार की प्रायोरिटीज है उसके बारे में बताया। आपने जो बताया बोला कि सब मिलकर काम करेंगे, आई थिंक दैट्स अ वेरी इनकरेजिंग स्टेटमेंट कि पब्लिक और प्राइवेट मिलकर जो देश में बदलाव ला सकते हैं सब मिलके और नेशन के बारे में सोच के, ये बहुत ही आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव स्टेटमेंट फॉर द इंडस्ट्री। सो वी रियली लुक फॉरवर्ड टू वर्किंग विद यू सर गोइंग फॉरवर्ड इज वेल, एंड वी विल मीट यू मोर ऑफन टू एंगेज यू विद आर इंडस्ट्री इश्यूज एंड ऑल्सो द कॉन्ट्रीब्यूशन विच द इंडस्ट्री कैन मेक टू द नेशन टू ब्रिंग दोज आइडियाज इज वेल। May I request Mr. Srinandan Sundaram from HUL, who also co-chairs our committee, for the vote of thanks, please. Yeah, first of all, I'd like to propose a sincere word of thanks for our chief guest, Shri Prahlad Singh Patel ji, Honorable Minister of State, Minister of Food Processing Industry and Jal Shakti Government of India, for really two, three things. One, for taking our time to grace this occasion. To all of us heard him speak, and there's a certain degree of simplicity, collaboration, and a willingness to partner with the industry. And before me, like Hemant mentioned, I do echo what Hemant's sentiment is, that the food processing is in a very good space now that it is with Sir's hands, because he's willing to work with us and really create a common ground and create a solution for the same. Most importantly, I'd also like to thank the FICCI Food Processing Committee members, because they work throughout the year, and without their effort, we wouldn't put up an event of this scale. And mind you, after 3 years, all of us coming face to face for a forum like this really makes a lot of difference. Over the years, FICCI's Food World has been a platform to really foster dialogue and discussion between two important stakeholders of the food processing sector, the government and the industry. And going forward, we're really looking forward to deliberations upon high potential sectors for India to become the food processing destination for the world, and also to look at key trends, key emerging trends that shape the Indian food market, be it rise of e-commerce, digitization, enhanced focus on sustainability, nutrition, well-being, as well as changing consumer dynamics. I hope that during this whole day through this conference, each one of us get inspired, get a fresh set of ideas that will help advance the Indian agri-food processing industry while also enhancing farmers' welfare and support in building a sustainable food ecosystem in the country. I think if we all work together, anything is possible and everything is possible. Thank you. Thank you. So we come to the end of the session and we'll straight get into the next session now. So just allow us some time for changeover.